हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल पारस होम्योपैथी जोधपुर के अंदर। मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया आज आपसे चर्चा करूंगा दोस्तों एलर्जी कफ। एलर्जी कफ को हे फीवर कफ भी बोला जाता है, लेकिन आप अपने इसको कैसे पहचान सकते हैं कि ये आपको एलर्जी कफ ही है, इसके की सिम्टम्स भी आपको बताएंगे। साथ साथ में ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी दी जाएगी जो आपकी कुछ दिनों के अंदर काफ़ी समय से जो कफ आपका एलर्जी कफ चल रहा है उसको आसानी से ठीक करती हैं और उसको तुरंत आपके अंदर उसके अंदर राहत देती हैं। दोस्तों, उससे पहले अपन बात करना चाहेंगे कि ये कफ एक्चुअली होता क्या है। नॉर्मल कफ की अपन बात करते हैं, जैसे खांसी किसी तरीके की हो, जब नॉर्मल रहती है वो 5 या 10 दिन 15 दिन तक अगर आपकी ठीक हो जाती है तो वही नॉर्मल कफ के अंदर होता है और वो ज़्यादातर जो कारण रहते हैं वायरल की वजह से ये चीज़ डेवलप होती है। लेकिन आपने देखा होगा कि कुछ जो कफ होते हैं कंटिन्यू यानी वर्ष पर्यंत चलते रहते हैं, कुछ महीनों तक चलते रहते हैं, या कुछ जो सीजनल टाइम के अंदर जैसे मार्च अप्रैल का जो टाइम होता है जब फसलें अच्छी तरीके से पकती हैं उस दौरान ज़्यादातर कफ देखने को मिलता है। या ऐसे लोग जो जहाँ पर अंदर कांटेक्ट में रहते हैं, अपने घर के अंदर रहते हैं, वहाँ उनको खांसी आती है, बाहर एटमॉस्फेयर में जाने से वो रिलीफ महसूस करते हैं। इस तरीके के काफ़ी सारे इस तरीके के सिम्टम देखने को मिलते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि कफ जो नॉर्मली आती है वो प्रोटेक्टिव प्रोसीजर होता है, यानी कफ को डिजीज नहीं माना जाता है कि आपको अगर खांसी आ रही है तो आपको हो सकता है गले में कोई एलर्जेंस चला गया हो, या कोई फॉरेन पार्टिकल चला गया हो, या गले के अंदर कहीं ना कहीं कोई चोकिंग हो रही हो, या कोई ऐसा प्रोसीजर चल रहा हो जिसके खिलाफ बॉडी अपना डिफेंस एक्शन लेके उसको आउट करने की कोशिश करती है, उसके तहत आती है आपको खांसी। लेकिन जो एलर्जी खांसी है दोस्तों बड़ी परेशान करने वाली होती है और वो आपको इतना ज़्यादा आपकी रात की नींद हराम कर देती है, या आप कहीं आसानी से बैठ नहीं सकते, इतनी तेज़ खांसी स्टार्ट हो जाती है तो उसमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। और ट्रीटमेंट भी आपने देखा होगा काफ़ी तरीके की एंटीबायोटिक्स, एंटीवायरल, एंटीहिस्टामिनिक्स, एंटी एलर्जिक, काफ़ी तरीके के इनहेलर्स यूज़ करने के बाद भी ये चीज़ें ठीक नहीं हो पाती है। उसके लिए हम आपको बताएंगे कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आसानी से कुछ दिनों के अंदर आपको रिस्पॉन्स देगी, फटाक से आपको आराम मिलना स्टार्ट हो जाएगा और उसको कंटिन्यू लेने से आपकी आसानी से एलर्जी कब भी ठीक हो सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि ये एलर्जी खांसी को आप पहचाने कैसे, कि ये नॉर्मल खांसी से कैसे अलग होती है। दोस्तों, जो नॉर्मल खांसी मैंने अभी बताया कि आपको 10-15 दिन के अंदर या 1 महीने के अंदर भी ज़्यादातर ठीक हो जाती है, लेकिन ये जो खांसी होती है एलर्जी कफ वो कंटिन्यू लंबे टाइम तक चलती है, कुछ डेज से लेकर कुछ मंथ तक चलती है, या ईयर के किसी भी पार्ट के अंदर हो सकती है, या कुछ केसेज के अंदर तो पूरे वर्ष पर्यंत खांसी बनी रहती है। दोस्तों, इसकी जो बाउट्स आते हैं या खांसी आती है बड़ी सडनली आती है। आप जिसके कांटेक्ट में जाए, आपको जिस चीज़ से एलर्जी है उसके खिलाफ बॉडी एक्शन लेना स्टार्ट कर देती है और आपको एकदम से तुरंत खांसी, स्पास्मोडिक कफ, बिल्कुल अचानक खांसी स्टार्ट हो जाती है और जैसे कांटेक्ट में आते हैं उसके अंदर थोड़ा आराम मिल जाता है। दोस्तों, इसके साथ में जो मेनली जो सिम्टम्स देखने को मिलता है कि बैक्टीरिया या जो वायरल खांसी होती है उसके अंदर आपको थिक या डिस्चार्ज ऐसा मिलता है, लेकिन जो एलर्जी कफ होती है उसके अंदर आपको बहुत ही मुश्किल से बिल्कुल एकदम से ट्रांसपेरेंट कफ जो गले के अंदर ज़्यादा अटकता है ऐसा कफ बनता है, तो उससे भी अपन पहचान सकते हैं कि ये आपको एलर्जी कफ है। लेकिन दूसरे साथ साथ में ये भी होता है कि आपको चीज़ के कांटेक्ट में आने से आपको पता चल जाता है कि इन चीज़ों के कांटेक्ट में आने से एलर्जी हो रही है। अब एलर्जी आपको बॉडी में किसी भी चीज़ से हो सकती है, पोलन ग्रेन से हो सकती है, फ्यूम से हो सकती है, आपको केमिकल से हो सकती है, पेंट से हो सकती है, या कोई एनिमल्स आपके पेट एनिमल्स घर के अंदर उससे हो सकती है। सबसे जो कॉमन कारण देखा जाता है डस्ट माइट। दोस्तों, डस्ट माइट से रिलेटेड या एलर्जिक राइनाइटिस से रिलेटेड हमारा पहले भी वीडियो आ चुका है, यानी कि एलर्जिक राइनाइटिस भी इसके साथ में आपको एलर्जी कफ को डेवलप करती है, जिसको हे फीवर बोला जाता है, और जिससे जो खांसी बनती है उसको हे फीवर कफ बोला जाता है। तो ज़्यादातर केस देखने को मिलते हैं वो डस्ट माइट से। डस्ट माइट बहुत ही फाइन ऑर्गन्स होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है जो एक एलर्जेंस की तरह वर्क करता है। उसकी जो डेड बॉडी होती है वो अपने कपड़ों में पड़ी रहती है, जब भी अपन कपड़े को झड़कते हैं तो अपन एलर्जिक होते हैं तो उससे खांसी अपन को स्टार्ट हो जाती है। दोस्तों, इसके साथ में काफ़ी सारी चीज़ें आती हैं। कुछ जो मेडिसिन अपन यूज़ लेते हैं, ऐसी ही इनिवेटर जिसके अंदर हाइपरटेंशन में मेडिसिन यूज़ करते हैं, वो भी कई बार इसको खांसी, एलर्जी खांसी को पैदा कर देती है। या आपके कई तरीके के जो भी जिस चीज़ के कॉन्टेक्ट में रहते हैं कोई भी चीज़ आपके लिए एलर्जिक हो सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि इसके कॉमन सिम्टम्स क्या होते हैं। कॉमन सिम्टम्स का ये है कि आपको खांसी आना स्टार्ट हो जाती है, खांसी आपको लगातार आई जाती है, उसके अंदर कई बार रिलीफ नहीं मिलता है। साथ साथ में होता क्या है, खांसी के साथ में आपको रनिंग नोज, नाक से पानी स्टार्ट होने लग जाता है, गले में आपको खुजली आने लग जाती है, नाक में खुजली आने लग जाती है, आंखों से पानी स्टार्ट होने लग जाता है, और ऐसे खांसी आती है कई बार कि आपको सांस लेने में भी तकलीफ होने लग जाती है। दोस्तों, ऐसे केसेज के अंदर कुछ के साथ में अस्थमा भी आपको हो सकता है, यानी कि आपको डिस्निया की प्रॉब्लम हो सकती है, छाती में जकड़न सी लगने लग जाती है खांसी के साथ में, और जो खांसी का कफ निकलता है बड़ा ही मुश्किल आपको दिक्कत करने लग जाता है आपके गले के अंदर।
दोस्तों इसके साथ में कुछ केसेस होते हैं जो एक्सर्शन की वजह से फीवर आती है, लेकिन काफ़ी मैक्सिमम केसेस में फीवर नहीं आती। जो खांसी होती है उसके साथ में आपको कई बार केसेस एलर्जी खांसी आते आते वो कफ को आउट करने के लिए वोमिट भी आपको हो सकती है। तो ये कॉमनली साइन एंड सिम्टम्स होते हैं एलर्जी कफ के। अब दोस्तों बात करते हैं कि होम्योपैथिक मेडिसिन, कई तरह की मेडिसिन आप ले चुके हैं, थक चुके हैं, हार चुके हैं कि मैं अब दवाइयाँ नहीं लेनी, या मेरे को बस ये दवाई लेने से ही मेरे को आराम रहेगा, ये दवाइयाँ मेरी छूटेगी नहीं। उनके लिए सबसे अच्छा सॉल्यूशन है होम्योपैथिक मेडिसिन। होम्योपैथिक मेडिसिन अच्छे डॉक्टर से परामर्श करके ही लें, जिससे ही आप एलर्जी कफ से निजात पा सकते हैं। वरना आप दवाई लेंगे कोई फायदा नहीं होगा, कुछ दिनों रिलीफ रहेगा, फिर वापस आपको दिक्कत हो जाएगी, फिर आप ब्लेम करेंगे होम्योपैथी को। लेकिन अच्छी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल मेडिसिन या आपके सिम्टम्स को अच्छी तरीके से पहचान के अच्छी पावर में अगर मेडिसिन दी जाए तो आसानी से आपकी एलर्जी कफ को ठीक किया जा सकता है। दोस्तों सबसे जो टॉप रीडिंग मेडिसिन आती है कफ के लिए वो है आपकी इपिकोक। इपिकोक का जो कफ होता है स्पाज्मोडिक कफ होता है। कफ आपको बार बार आता है और कफ के साथ साथ में आपको कफ बोलता है, यानी कि अंदर कफ बोलता है, उसको आउट नहीं कर पाते हैं, इसलिए आपको और ज़्यादा खांसी करनी पड़ती है। खांसी के साथ में कई बार वोमिट हो जाती है। ऐसे केसेस में दी जाती है इपिकोक 3x की पावर। मेरे प्रैक्टिकल अनुभव के अनुसार 10-10 बूंद आधा कप पानी में दिन में 3 बार दी जाए तो ये आसानी से ठीक हो सकती है। दोस्तों सेकंड जो मेडिसिन आती है स्पोंजिया टोस्टा। स्पोंजिया टोस्टा के मरीज को ऐसा लगता है कि मेरी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, श्वास जो नलियाँ हैं वो बिल्कुल ड्राई हो चुकी है, उसके अंदर सांस लेने में तकलीफ होने लग जाती है। ऐसा लगता है कोई किसी कपड़े के अंदर या कोई स्पंज के अंदर बड़ी मुश्किल से सांस ले पाता है। ऐसे केसेज के अंदर जो खांसी आती है उन केसेज में स्पोंजिया टोस्टा का 3x की 10-10 बूंद आधा कप पानी के अंदर कंटिन्यू ली जाए तो आपकी आसानी से ये चीज़ ठीक हो सकती है। दोस्तों उसके बाद जो मेडिसिन आती है कोरेलियम रूब्रम। कोरेलियम रूब्रम बहुत ही शानदार मेडिसिन आती है जिसके अंदर शॉटगन कफ होता है। ठौ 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 कंटिन्यू आपकी कफ चलती रहती है, ब्रेक भी नहीं लेती है, बिल्कुल स्पाज्म बिल्कुल कंटिन्यू ऐसी दिक्कत होने जाती है कि सांस लेना भी बड़ा मुश्किल हो जाता है। उन केसेज के अंदर वर्क करती है जो है आपकी ये मेडिसिन। इसकी भी 3x पावर के अंदर लेने से काफ़ी अच्छी राहत देती है और आधा कप पानी के अंदर दिन में इसको 3 बार ली जा सकती है। उसके बाद जो दोस्तों मेडिसिन आती है कोकस कैक्टाई। कोकस कैक्टाई के जो खांसी होती है वो इपिकोक से सिमिलर होती है, लेकिन इसका स्पाज्म होता है, इसका जो तीव्रता होती है खांसी की बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। इतनी ज़्यादा तेज़ होती है कि मरीज़ उलझ जाता है खांसी के अंदर और लास्ट में ऐसी कंडीशन आती है कि जब तक आराम नहीं मिलता तब तक उसका कफ बाहर नहीं निकलता या वोमिट उसके साथ में नहीं होती। तब तक ऐसे कफ अगर आपको देखने को मिलता है तो उसमें वर्क करती है कोकस कैक्टाई। दोस्तों उसके बाद जो मेडिसिन आती है पोथोस फोइटिडस। पोथोस फोइटिडस जो मेडिसिन है वो 3x पावर के अंदर जिनको डस्ट एलर्जी है, जिनको डस्ट पार्टिकल से एलर्जी है या डस्ट माइट से एलर्जी है, उन केसेज में बेहतर वर्क करती है पोथोस। दोस्तों उसके साथ में जस्टिसिया 3x की पावर भी यूज़ की जा सकती है उन केसेज के अंदर जिसको रन्नी नोज, गले के अंदर खराश ऐसी दिक्कतें होती है तो इसको भी ली जा सकती है। दोस्तों ये जो मेडिसिन है मेरा जो अनुभव रहा 3x पावर के अंदर बहुत ही अच्छा रहा है, जिससे आप आसानी से कितनी भी पुरानी खांसी हो, आप कितने सालों से परेशान हो, आसानी से ठीक की जा सकती है। दोस्तों किसी तरह की क्वेरी या क्वेश्चन हो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर जाके पूछ सकते हैं। दोस्तों कंसल्टेशन संभव नहीं हो पाता या ज़्यादा राय हम दे नहीं पाते हैं, शॉर्टली आप अपने मैसेज के थ्रू पूछ सकते हैं। दोस्तों बने रहिए हमारे साथ जियो जिंदगी का रंग होम्योपैथी के संग। धन्यवाद दोस्तों।